अस्सलामुअलैकुम और हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल। और आज हम बनाने वाले हैं वोल्केनो शेप लेमन मफिन्स। इंग्रेडिएंट्स हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल ही जाएंगे, तो वहां से कलेक्ट कर लेना। और मैंने वोल्केनो शेप लेमन मफिन्स क्यों कहा है, ये नाम क्या डिस्क्राइब कर रहा है, जानेंगे वीडियो के दौरान, तो वीडियो को एंड तक देखना। तो अभी हमने लिया है एक बाउल के अंदर हमने डाला है घी। आप चाहो तो इसको रिप्लेस कर सकते हो बटर के साथ। और ये घी ब्राउन इसलिए है क्योंकि हमने इसे बार बार हीट किया था। तो अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियो देखे होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये वाइट जो चीज़ मैंने डाली है क्या है। हाँ, ये है पाउडर्ड शुगर, पिसी हुई चीनी। और हम इसको हमेशा की तरह बटर के साथ या घी के साथ मिक्स करते हैं ताकि वो फ्लफी टेक्सचर आए और वो जो लम्स है शुगर के, पाउडर शुगर के, वो डिसॉल्व हो जाए। तो चलो थोड़ा सा एक मैजिक करते हैं और ये लम्स को गायब करते हैं। शकालका बूम बूम, देखो डिसअपियर हो गया। तो अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद में अब हम डालेंगे, नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा एग्स। हाँ, एग्स। तो जब तक कि वो जर्दी का येलो कलर, योग का येलो कलर डिसअपियर नहीं हो जाता, आप इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद में आपको महसूस होगा कि वो थोड़ा सा फ्लफी हो गया होगा। तो अब जब येलो डिसअपियर हो गया है तो अब हम इसके अंदर डालेंगे नेक्स्ट वाला एग और उसके भी योग का येलो कलर जो होता है उसको डिसअपियर होने तक विस्क करेंगे। तो अभी आपका जो मिक्सचर है वो थोड़ा और फ्लफी हो गया है, तो पता चल ही जाएगा जब आप इसको ट्राई करोगे। तो अभी हम इसके अंदर नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ते हैं और डालते हैं इसके अंदर एसेंस। तो मैंने डाला है लेमन एक्सट्रैक्ट, इसीलिए मेरे मफिन्स का नाम है लेमन मफिन्स, क्योंकि इसके अंदर लेमन एक्सट्रैक्ट है। तो अगर आपके पास लेमन एक्सट्रैक्ट नहीं है घर पर तो नो प्रॉब्लम, हर चीज़ का रिप्लेसमेंट होता है। तो आप लेमन एक्सट्रैक्ट की जगह नींबू का जो छिलका होता है, जेस्ट, लेमन जेस्ट, आप वो डालते, मतलब छिलके को थोड़ा सा घिस कर आप इसके अंदर डालेंगे। हाँ, छिलके को घिसते वक्त याद रखिए कि वो जो आप छिलका घिसोगे तो उसके अंदर वो सफ़ेदी नहीं आनी चाहिए जो लेमन के ऊपर होती है, तो वो मत डालें। और अब हम इसके अंदर डाल रहे हैं सोर क्रीम। हाँ, क्रीम तो पता है सबको, ये सोर क्रीम क्या है। तो आपके क्रीम में थोड़ा सा खट्टी स्मेल होनी चाहिए। तो वो कैसे आएगी, क्रीम अगर हो तो उसके अंदर थोड़ा सा लेमन जूस डाल के उसको थोड़ा सा स्टिर करके थोड़ी देर के बाद में यूज़ कर लो तो वो सोर क्रीम बन जाएगा। तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर रहे हैं और अब हम डाल रहे हैं 1 कप मैदा। तो मैदे का डालने का भी प्रोसीजर ये है कि अब जब मैंने कहा है कि 1 कप मैदा, तो आप पहले हाफ कप मैदा डालेंगे, फिर हाफ थोड़ी देर के बाद में डालेंगे जबकि पहला वाला हाफ अच्छे से मिक्स हो जाए। अगर आप पूरा 1 कप एक टाइम डालोगे ना तो आपको मिक्स करने में प्रॉब्लम होगी। तो एफर्ट ज़्यादा लगाने से बेहतर है थोड़ा सा स्मार्ट वर्क कर लें। तो आधा आधा डाल के उसको अच्छे से मिक्स कर लें। एट दिस स्टेज अगर आपको लगे कि ये थोड़ा सा थिक है, थोड़ा डेंस है, तो आप इसके अंदर मिल्क डाल सकते हो, वो भी वार्म मिल्क, ठंडा मिल्क नहीं डालना। तो बेसिक टिप जो होती है बेकिंग के लिए, चाहे आप कोई केक बेक करो, बिस्किट बेक करो या कपकेक्स बेक करो, तो आप हमेशा जो भी इंग्रेडिएंट्स उसके अंदर बताए गए यूज़ करने के, वो आप रूम टेम्परेचर पर लाकर ही यूज़ करें। डायरेक्ट फ्रिज से निकाल कर इसमें मत डालें, नहीं तो बहुत बड़ा डिज़ास्टर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल एग्स है, मिल्क है, बटर है, क्रीम है, तो आप उसको पहले रूम टेम्परेचर पे लाएं, उसके बाद में ही इसमें डालें। तो अभी मैंने डाला है थोड़ा सा नमक और फिर हम डाल रहे हैं थोड़ा सा बेकिंग सोडा। ओके, बेकिंग पाउडर ज़्यादातर लोगों के पास नहीं होता जो बेकिंग नहीं करते हैं, तो इसलिए वो लोग बेकिंग सोडा डाल दो। इसलिए मैंने ये रेसिपी ऐसी चूज़ की है जिसमें सभी को यूज़ करने के लिए आसानी हो। तो हमने डाला है नमक और बेकिंग सोडा। तो इसको अच्छे से मिक्स करें और ये वाले स्टेज के बाद में अगर आपको थोड़ा सा थिक लगे बैटर, आप इसके अंदर थोड़ा सा वार्म मिल्क डालें, नीम गर्म दूध डाल दें और उसको अच्छे से मिक्स करें। ज़्यादा भी नहीं डालना मिल्क, थोड़ी सी क्वांटिटी, आप थोड़ा थोड़ा करके डालो, आपको समझ में आ जाएगा। तो अभी हम 180 डिग्री सेल्सियस पर प्री हीटेड ओवन, ये ओवन को हीट कर दिया है। तो और जब तक कि ओवन 10 मिनट्स के लिए प्री हीट हो रहा है, हमेशा की तरह हम क्या करेंगे, हम मफिन ट्रे
या कपकेक के मोल्ड्स आप जिसमें भी बनाना चाहते हो उसको अच्छे से ग्रीस और डस्ट कर लेंगे। ग्रीस तो हमेशा की तरह मैंने घी से ही किया है, आप चाहो तो बटर भी यूज़ कर सकते हो, घी मेरे लिए बहुत बेहतर है। तो अब हम इसके अंदर डस्ट करेंगे मैदा। तो मैदा थोड़ा सा अच्छे से स्प्रिंकल कर देना और साइड और बॉटम पर। उसके बाद में इसको अच्छे से कोट करने के लिए हम इसको थोड़ा सा टॉस करेंगे। ओके, जब ये अच्छे से टॉस हो गया तो आपको हर साइड पे मैदा लगा हुआ दिख रहा होगा। ये क्यों करते हैं ग्रीस और डस्टिंग? इसीलिए कि जब आपका बेकिंग खत्म हो जाए कपकेक या मफिन्स का तो वो खुद ब खुद बाहर आ जाएंगे, आप बस उसको पीछे थोड़ा सा टैप करने पर। तो हमेशा की तरह एफर्ट्स कम और स्मार्ट वर्क ज़्यादा, तो उसी की तरह। तो आप जब भी मोल्ड्स को फिल करोगे तो 3/4 ही फिल करना, चाहे वो ट्रे हो या मोल्ड हो, 3/4 ही फिल करना। ओके, और जब ये फिल हो जाए तो अब हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा कि कोई भी फ्लैट सरफेस पर हम या ट्रे या कोई मोल्ड जिसमें आपने डाला है बैटर उसको अच्छे से टैप करेंगे, ताकि सारे जो एक्स्ट्रा हमने डाला है उसकी वजह से जो लेयर ऊपर है ना वो इवन हो जाए और उसके अंदर एयर बबल्स जो कैप्चर्ड है वो ऊपर सरफेस पे आ जाए। ठीक है, अभी ये हो गया तो अब हम इसे बेक करने के लिए प्री हीटेड ओवन में रख देंगे, जो कि 180 डिग्री सेल्सियस पर हमने प्री हीट किया है। तो अभी प्री हीटेड ओवन को हम क्लोज कर देते हैं। ओके, प्लेस कर दिया और अब हम इसको बेक करेंगे 180 डिग्री सेल्सियस पर 15 मिनट्स के लिए। अगर आपको थोड़ा सा जल्दी चाहिए 180 डिग्री सेल्सियस पर 15 to 20 मिनट्स। अगर आप उससे ज़्यादा हाई टेम्परेचर यूज़ कर रहे हो तो 10 to 15 मिनट्स बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। ठीक है, ओके, अब हो गया ये बेक। तो अब हम निकालते हैं इसको। और वोल्केनो शेप का मतलब क्या था, ये आप देख रहे हो मफिन्स को, तो इसका जो ऊपर का है लेयर देख रहे हो थोड़ा बहुत वोल्केनो के माउथ जैसा खुल रहा है वो, इसलिए मैंने इसका नाम वोल्केनो शेप्ड लेमन मफिन्स रखा है। और आप सोच रहे हो कि अब नेक्स्ट स्टेप क्या है, टूथपिक इंसर्ट करके चेक करना कि अच्छे से बेक हुए हैं या इन्हें और थोड़ा बेक करने की ज़रूरत है। अगर टूथपिक क्लीन आ जाए मतलब इसको और बेक करने की ज़रूरत नहीं है। और मफिन्स और कपकेक्स में डिफरेंस यही होता है कि मफिन्स को ऊपर से डेकोरेट करने की ज़रूरत नहीं होती और वो थोड़े से डूम शेप्ड होते हैं, और कपकेक्स जो होते हैं उनका सरफेस थोड़ा सा फ्लैट होता है, इतना डूम शेप नहीं होता, और आप उसको ऊपर से ड्रेस कर सकते हो कोई भी बटर क्रीम से। तो ये मफिन्स है और ये वोल्केनो शेप माउथ के हैं, इसलिए हमने वोल्केनो शेप लेमन मफिन्स कहा है। तो अब चलो, अगर आपको मेरे टूथपिक वाले टेस्ट से समझ में नहीं आया, भरोसा नहीं है उस पर, तो चेक कर लेते हैं इसको कट करके। तो देखो इसका स्पॉन्जी टेक्सचर मैंने दबाया है और इसको अंदर से देखो। आप चाहो तो टेस्ट कर सकते हो, वर्चुअल टेस्ट कर सकते हो, वर्चुअल टेस्ट। ओके, हो गया। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना इम्पोर्टेंट है। और हमेशा की तरह थैंक्स फॉर वॉचिंग, स्टे कनेक्टेड, अल्लाह हाफिज।